आज तो इन फ्राइज का हालत ही खराब हो जाता। आप लोग ऐसा गलती कभी न करना। कल जब मैं इस गंदे से टैंक को क्लीन कर रहा था तब मुझे ये फ्राइज मिला, तो मैंने इनको मेन टैंक पर टेम्परेचर मेंटेन प्रोसेस के लिए रख दिया था। लेकिन आज मैं जब अपने फिशेस को देखने आया तो मेरा नजर मेन फ्राइज के टैंक पर गया, तो मेरा होश ही उड़ गया। मैंने देखा कल से अभी तक मैंने फ्राइज को रिलीज ही नहीं किया। प्रॉब्लम ये नहीं है कि मैंने इनको रिलीज नहीं किया, बल्कि प्रॉब्लम ये है कि जिस कंटेनर पर मैंने फ्राइज को रखा था उस पर वाटर थोड़ा सा ही था। इससे गर्मी में वाटर हीट होकर फिशेस का डेथ हो सकता था। शुक्र है टाइम में मैंने फ्राइज को बचा लिया। तो फ्राइज ने ज्वाइन कर लिया अपना न्यू टैंक। आप लोग भी सब्सक्राइब कर फिशी रूम पर ज्वाइन कर लो।